Initially, it's my pleasure to welcome to all the dignitaries our Honorable Vice Chancellor Sir, respected CEO Sir, respected Registrar Sir, respected CFO Sir, respected Deputy Registrar Sir, respected Joint Registrar Sir, and to our guests and to all the beautiful ladies present over here. Light symbolizes brightness and prosperity. It removes the forces of darkness and gives us positivity. Goddess Saraswati is the symbol of knowledge, music, art, wisdom and nature. I would request our Honorable Vice Chancellor Sir, respected CEO Sir, respected Registrar Sir, respected CFO Sir, respected Joint Registrar Sir, respected Deputy Registrar Sir, to kindly lamp the light. Sorry to inform you, all of you. Good afternoon to all of you. And I request the dignitaries, those who came from outside, please. I please. Join with us. And join with us. I please. I kindly, madam, come over the stage. Yes.
शांति पूजन करे आज हम स्वागतम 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 स्वागतम। मन की बगिया से हमने है कलियां चुनी, श्रद्धा के फूलों से हमने माला बुनी। मन की बगिया से हमने है कलियां चुनी, श्रद्धा के फूलों से हमने माला बुनी। करते हैं मिलके अर्पित सुमन आज हम, करते हैं मिलके अर्पित सुमन आज हम। स्वागतम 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 स्वागतम। मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम, मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम। स्वागतम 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 स्वागतम। Good afternoon to all of you, and hearty welcome to you this International Women's Day celebration. Our university is continuously working on this, the university progress and how it will help to the society. At the same time, it's focused on also women. Recently, we also conducted one program, Miss Himachal 2022, which has been organized by the Bay Himachal Group. And we are also working, same time, giving a lot of scholarships to the women. And also, that is the reason the whole idea about conducting this kind of International Women's Day celebration, when we talk about International Women's Day celebration, it looks like it's a foreign kind of thought process. It's not an Indian. We always respect women as a, not only as a mother, as a sister, as a teacher, because everybody knows ek bacche jab janam hota hai wo pehle wo maa se hi seekhta hai. The first teacher is his mother or mother. So every times the idea about that we created our own futures, and all the women are the future of the nation. So today UN declared that gender equality today for sustainable tomorrow. This is the theme line of this Women's Day. And everybody know we are working on the gender equality. Everybody is talking about gender equality, but when it comes to implementation, 90% of the organization they don't do. So it's now time for everybody, whoever be here, let us take a promise. Let us take an oath that we will abide with this gender equality. And that is the sustainable future for us. Because वो माँ हो सकता है, वो बहन हो सकता है, वो बेटी भी हो सकता है, कोई भी है जो माँ और एज ए लेडीज सी बन इज द फर्स्ट इंपोर्टेंट टू फोकस ऑन. पहले हमारा प्रधानमंत्री जी की भी वही सोच है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ. ये सोच हमारे अंदर ऑलरेडी है. ये हमारा जो ट्रेडिशनल कल्चर है ये हमको सिखाता है. ये वुमेन्स डे हम लोग बोलते हैं इंटरनेशनल वुमेन्स डे, बट इट्स नॉट इंटरनेशनल. यूएन मे बी हैज गिवन अ चार्टर, बट एट द सेम टाइम वी शुड फील इट बाय हार्ट. दिस इज मोस्ट प्रायोरिटी, बिकॉज आवर फ्यूचर टॉक अबाउट आवर वुमेन, आवर फ्यूचर टॉक अबाउट आवर ओन गर्ल्स.
जब ये फैशन शो हो रहा था, दिव्य हिमाचल के ग्रुप वाले यहाँ पे थे. They are saying that, oh, Professor Sahu is quite difficult. Nowadays, people are a little backward. They are feeling awkward to come for the fashion show. I thought, no. No, not like that. Now the society is growing. Everybody is developing. The culture also moving forward. So, hum ye pran le is Women's Day mein kuch kar dikhaye. Hamara paas jo bhi hai. मैं हर टाइम में हमारे पास मेजोरिटीज वुमेन फैकल्टी मेंबर्स है. इट्स नॉट जेंडर इक्वालिटीज. ज्यादा रहना मतलब वी आर मोर फार बेटर देन एनी अदर यूनिवर्सिटीज. इफ यू सी 70% वुमेन इन आवर यूनिवर्सिटीज आर फैकल्टी मेंबर्स और मे बी द स्टाफ दूस यू आर वर्किंग विद आवर ऑर्गेनाइजेशन. दैट गिव्स अस ए रियल picture about the UN, which has been characterized or titled as a gender equality today for sustainable future tomorrow. So we prove it. Thank you very much. And I also welcome all the guests and dignitaries, those who came from outside. This is my thought process, not only to look for internal, also we are always thinking about who has worked, who has done something contribution to the society, maybe in the local field or maybe in the state level. We try to appreciate them. So thank you very much. सब खाना खा गया आराम करो. क्या हुआ, पीछे से किसी ने कुछ प्रवचन दिया? अभी क्या दिया? समोसा भी खाया. हाँ, समोसा खाया. सब बोल गया. कहते हैं ना कि जब औरतों के आगे वुमेन्स के आगे फीमेल्स के आगे देखने के बाद गर्दन कैसे छिल जाती है. थैंक यू और सॉरी के अलावा दूसरा शब्द नहीं निकलता कोई. अगर किसी भी इंसान को जीतना है तो जीतने का सबसे आसान तरीका है सॉरी बोलो पहले, उसके बाद थैंक यू बोलो, एकदम जीत जाएगा. एनीवे, टुडे इज इंटरनेशनल वुमेन्स डे, विश्व महिला दिवस, अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस भी बोलते हैं इसको. आप सभी जितने भी हमारे साथ जुड़े हुए लोग हैं, हमारी फीमेल फैकल्टीज, हमारा स्टाफ, अदर स्टाफ, टीचिंग, नॉन टीचिंग, सभी को बहुत बहुत मुबारक हो. महिला शब्द से बहुत कुछ सीखने को मिलता है. सबसे बड़ी चीज होती है सहनशीलता सीखने को मिलती है. सहना सीख जाता है इंसान किसी भी महिला के संकल्प में आने के बाद. हमने भी बहुत कुछ सीखा यहां पे. आप सभी लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो. अभी सब लोग अपने अपने दिमाग में किस चीज सोच लीजिएगा, किस किस को क्या एक्टिविटी करनी है यहां पे. ये शेड्यूल में नहीं है, ये आउट ऑफ द टर्न है सारा का. ठीक है, नाउ यू कैन सी दैट वी विल डू व्हाट. आप लोगों ने गलती कर दी मुझे बुला के. दैट इज द बिगेस्ट मिस्टेक यू हैव डन. ठीक है, नाउ द ऑल द कैमराज विल बी मूव टुवर्ड्स योरसेल्फ ओनली एंड जस्ट शो विल बी योर्स ओनली. हम तो खाली आज ताली बजाएंगे एंड उम्मीद करेंगे कोई हमारे लिए ताली बजाए बाद में.
and there will be International Men's Day. Anyway, thank you all very much for coming here, for your graceful support to us. आप सभी लोग यहाँ पधार रहे, बाहर से जो हमारे आमंत्रित मेहमान है, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद. जस्ट एक फोन कॉल के ऊपर पकड़ जान पहचान के लिए आप यहाँ तक पधार रहे, भरोसे के ऊपर आप यहाँ तक आए हैं. उम्मीद करते हैं भरोसा हमेशा कायम रहे हमारे और आपके बीच में, और जितना भी हमारा स्टाफ है, इस भरोसे को हम लोग कायम करने के लिए ही आगे कदम बढ़ाएंगे और आगे साथ मिलकर काम करेंगे. थैंक यू वेरी मच एंड प्लीज दिमाग के अंदर खोल लीजिए अपने दिमागों को. That what we have to done. Thank you very much. Thank you. Thank you so much, sir. Now I would like to call our inspector, registrar sir, to enlighten us with his word for the Women's Day. Good afternoon, everybody. अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर आप सभी के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं. अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे भी कोई स्टोरी है. शायद आप लोगों ने पढ़ा होगा, सुना होगा, जाना होगा. सन 1908 में न्यूयॉर्क में करीब 15,000 महिलाओं ने एक प्रदर्शन किया था अपनी वर्किंग कंडीशंस को लेकर के. वो काम के घंटों को कम करना चाहती थी और बेहतर सैलरी पाना चाहती थी. इसके लिए उन्होंने प्रदर्शन किया था जो कि बहुत सक्सेसफुल हुआ. जब से यह निर्णय लिया गया कि 8 मार्च को महिला दिवस के रूप में मनाया जाएगा और उसको लगातार मनाते आ रहे हैं. महिला शक्ति के बारे में कहना चाहूंगा कि पहले हम लोग सुनते थे नारी को अबला बोला जाता था, लेकिन बदलते हुए दौर में अब ऐसा नहीं है. नारी सबला हो चुकी है, पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर आगे चल रही है वो, और पुरुषों से कहीं आगे भी बढ़ चुकी है कई मानों में, जो कि उनकी तारीफ जितनी भी की जाए वो कम है. इस संदर्भ में एक छोटी सी बात आपसे कहना चाहूंगा जो कि एक रियल स्टोरी है. किसी गांव में एक लेडी के दो बेटियां थी, और जब उसकी ना तीसरी बेटी मतलब तीसरा बच्चा होने का चांस आया, उसे हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया. उसके हस्बैंड ने बोला था कि अगर तीसरा बेटा होगा तो घर पे आना रोड के, अदरवाइज मेरे घर में रहने की परमिशन नहीं है आपको. बेटी होती है तो आपको घर पर नहीं आना, आप सिर्फ दो बेटियों के साथ मेरे घर पर रह सकते, तीन के साथ नहीं. उसके तीसरी बेटी हुई, उसको हॉस्पिटल में पूछने वाला कोई भी नहीं था. दो दिन वो बिना परिवार से मेरे हॉस्पिटल में रही और सोचती थी आगे मेरा क्या होगा. पति ने मना कर दिया आपको घर पर लौट के नहीं आना है. दो दिन के बाद उसका भाई मिलता है जाकर हॉस्पिटल में. दो दिन के बाद उसका भाई मिलता जाके और अपनी बहन को बताता है कि मैंने जिया जी से बात की है, आप घर आ सकती हो, लेकिन कंडीशन एक रहेगी कि तीसरी बेटी को ना आपको मारना होगा बिना किसी की नॉलेज में लाए हुए, अदरवाइज पुलिस हमारे पीछे पड़ जाएगी. पुलिस से आपको बचना है, ठंड के समय, ठंड का समय था, आंगन में उसको बिना कपड़े के लिटा दिया. ठंड में रहेगी, खुद मर जाएगी और कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, सब लोग कहेंगे ठंड में मर जाएगी. यही उसने किया, पूरी रात बेटी को बाहर ठंड में तड़पते हुए छोड़ दिया. नेक्स्ट डे सुबह जाकर देखती है और मन में सोचती है कि अब मेरा ना शोर मचाने का टाइम आ गया, रोने का टाइम आ गया,
और सभी चीजें जैसे मैं करना चाह रही थी वैसे हो जाएंगी, लेकिन वो क्या देखती जा करके कि बेटी तो जीवित है, बेटी नहीं मरी, शरीर उसका नीला जरूर पड़ गया था लेकिन बेटी जीवित थी। उसने सोचा कि मेरी बेटी अगर इतनी ठंड में मौत से लड़ सकती है तो मैं अपने पति से क्यों नहीं लड़ सकती। बोले पति मेरा साथ दे या ना दे, मैं तीनों बच्चों के साथ रहूंगी और वो तीनों बच्चों के साथ अपने परिवार के साथ रही। यहां से अगर हम अपना मन बदल लेते ना, हमारे विचार भी बदल जाते हैं और जो सशक्तिकरण जो वर्ड है ना वो फिजिकल ताकत के लिए नहीं है, अपने आप को अंदर से मजबूत बनाना है। मुझे बड़ी खुशी होती है कि मैं देखता हूँ आपको हमारे पंचायती चुनाव होते हैं, महिलाओं की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, महिलाओं के वोट देने का प्रतिशत बढ़ गया है, ग्राम प्रधान जो महिला है उनका भी प्रतिशत बढ़ गया है। करीब उत्तर प्रदेश के मैं सुन रहा था, देख रहा था इसके बारे में, करीब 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 44% महिलाएं प्रधान है गाँव में, लगभग बराबरी के आसपास है। आप सभी से मैं कहना चाहूंगा कि महिला समाज का विकास करती है, अपने परिवार का विकास करती है। महिला जितनी मजबूत होंगी हमारा समाज भी उतना मजबूत होगा। इसी के साथ साथ आप सभी के लिए विश्व महिला दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई मेरी तरफ से बाहर से आए हुए गेस्टों को, सबके लिए, अपने स्टाफ के लिए, अपने डेकोरेटिव डाइस में ऑफ डाइस सभी के लिए थैंक यू वेरी मच।
would like to request our Honorable Vice Chancellor sir, our respected CEO sir, and our Registrar sir. Sir, kindly come on the stage. And please provide the token of appreciation to our guests. Dr. Malashri from Civil Hospital, Indora. Madam, please come over the stage. Mrs. Vedo, head nurse in Civil Hospital, Indora. I would request Reha Salaria madam to be here. Please. Dr. Neha Salaria, please be here with us. This is the best. We've been proud of our faculty members to be here with us. Yeah, please. Thank you.
Yeah, Miss Disha Singh, are you here? Yes, please come. As an alumni of our university, from the Physical Science and Life Science Department, so I would love to call you on the Women's Day. I will call Vijayita Salaria Madam to be here. Not there? Anjana Madam, please, are you here? Please. प्राणों को वापस लाया। यदि हम अनसुईया की बात करें
उन्होंने कैसे भगवान शिव शंकर ब्रह्मा और विष्णु जी को कैसे बच्चे बना करके जो है क्रेडल में डाल दिया उनको, और जो कैसे माता पार्वती और माता लक्ष्मी जो है उनको ढूंढने के लिए निकली, ये हमारे पति कहाँ गई। तो नारद मुनि जी उनको बताया कि उनको तो बच्चे बना करके माता अनुसुईया जो उन्होंने अपने पास रख लिए, तो इसलिए नारियां जो है कहीं भी किसी कार्यक्षेत्र में पीछे नहीं है। पहले मीर फाइटर की बात होती थी, लड़ाकू जहाज जो होते थे उसमें नारियों को नहीं लिया जाता था, लेकिन अब वो भी आ गई है, वहां पर भी उन्होंने अपना स्थान बना लिया, तो किसी क्षेत्र में पीछे नहीं है। नारियों की बात हो तो यदि नारियों को जो है मनोवांछित मनोउचित स्वतंत्र अधिकार दिए जाए, जैसा वो चाहती है वैसे मिल रही है, जैसा कि पहले पता था 33% जो है नारियों को आरक्षण दिया जाता था, अब 50 हो गया और मेरी 55 हो जाए, तो इसलिए नारियां किसी क्षेत्र में आ गई है, हर क्षेत्र में आ गई है, डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। जुलम करने वाले से जुलम सहने वाला जो होता है वो पापी होता है, जुलम सहना जो है बिल्कुल सहना नहीं चाहिए, और जो है कदम से कदम मिलाकर कार्य करना चाहिए। नारी तब तक कमजोर होती है जब तक वो आंसू बहाती है, लेकिन जब वो अपने आंसू पहुंच देती है तो दुर्गा बन जाती है। आधुनिक नारियों की बात करें, लता जी है, जैसे कल्पना चावला जी है, जैसे और नारियां जो है, जैसे कहेंगे कि वो जो है, जैसे कहेंगे पुलिस ने ऑफिसर मुझे नाम भूल गया उसकी, किरण बेदी जी है, और किरण बेदी जी मैडम जो है, और बहुत सी ऐसी नारियां हैं जैसे निवेदिता जी, सरोजनी नायडू जी, तो ये सारी नारियां जो है बड़ी विशिष्ट है, इन्होंने बहुत अच्छे कार्य करे हैं, जिनके लिए हम उनको मदर टेरेसा जी हैं, जिन्होंने अपना जीवन जो है हमेशा दीन दुखियों की सहायता करने के लिए गुजारा, सभी की जो गरीब जो है उनकी मदद की है, निर्धन व्यक्तियों की मदद की, तो इसलिए हम कह सकते हैं कोमल है कमजोर नहीं, शक्ति का नाम ही नारी है, जग को जीवन देने वाली मौत भी गुस्से खा रही। Celebrating Women's International Day.
Just I don't want to proceed more because Honorable VC sir, Registrar sir and other members described the matter very briefly and concisely and also in a very good form. Our respected ma'am and others also explained the terms how we are generated here. As per my profession, just I want to discuss some very important issues, that what is the basic criteria that how we are celebrating our Women's International Day. In a very concise way, when we are talking about some parameters of our life, just like economic, social, cultural and political, these are the parameters of life. When any woman gain achievement in these fields, then it is a phase of substantial growth. At this point, we are saying one is a, she is a dreamer, she is a believer, she is a doer. Who is she? She is you. So this is women's empowerment. Like just my introduction has given, just I'm practicing as an advocate. Like we are aware of our facts. It may be legally. You should know what are your rights, what are your duties, and what are your fundamental rights. When we aware in aspect of all these, then we have to solve all types of problem. It may be personal, it may be professional. So it is a bunch of your personal as well as your professional life. So I can't repeat more, and just you have given me an opportunity to come here and speak some few words. So thank you so much for everybody, and once again I congratulate to all you. Happy Women's Day. Thank you so much. Miss Vedo, madam, kindly come on the stage.
लोगों को अप्रिशिएट करना। डॉक्टर सुनीता फ्रॉम द डिपार्टमेंट ऑफ सीएसए,
Mrs. Jhivali Thakur. Thank you.
so much, ma'am. I would like to call Miss Deepti from Government College Indora. Madam, kindly come on the stage. Mrs. Neelam Devi. Thank you.
does also. We, because for me, everybody is a female. Maybe a small child is with us. Madam, please bring your. Yes, please come. That's it. I request Meenakshi madam, please kindly. How some now? Yes. Do. Thank you so much, sir. Yeah, please smile. Should be good. Thank you so much, sir. Respected CEO, sir. Hello. Testing 1, 2, 3. कोई भी कुछ कहना चाहता है, कुछ भी कुछ शेयर करना चाहता है अपने एक्सपीरियंस को, कोई मन में बात अभी ना रह जाए, ये दिक्कत होती है. इज देयर एनीवन? आई एम रिक्वेस्टिंग. कहीं ऐसा ना हो कि मैं नाम लो के बाद फिर घर पे हाथ खड़ा कर दे. तो कह रही मेरे पास एक ही है, मैं तो भी दूंगा, टेंशन मत ले बच्चे. जल्दी बोलो भाई, टाइम इज शॉर्ट. तो मैंने कौन सा डांटा भाई किसी को? आई एम जस्ट रिक्वेस्टिंग. आपको आप बताइए सर, आप बोलेंगे बस. आइए सर, आप बता रही मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहिए. मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहिए. कि दाना खाक में मिलकर गुलो गुलजार होता है. कि दाना खाक में मिलकर गुलो गुलजार होता है. मोस्ट रेस्पेक्टेबल वीसी सर, सीईओ सर, एंड अदर चीफ गेस्ट और जितने भी यहाँ पे आए हुए डिग्निटरीज हैं, तो सबको आज के दिन की शुभकामनाएं देता हूं. मैं नहीं चलकर डिपार्टमेंट फ्रॉम द डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स, तो आज के इस दिन पे मैं जो हूं एक पोइट्री बोलना चाहता हूं. तो मुझे उम्मीद है कि आप जो है गौर से सुनेंगे और मेरी गलतियों को नजरअंदाज फरमाएंगे. The title of the poem is Remember Woman. Remember Woman. You were born life giver, miracle creator, magic maker. You are born with the heart of a thousand mothers, open the fearless and sweet. You are born with the fire of queens and conquerors, warriors' blood you bleed. You are born with the wisdom of sages and shams. No one can you not heal. You are born the taller of your own tail. Before none you should not kneel. You are born with an immeasurable soul.
reaching out past infinity. You are called to desire with patience, abandon, and to name your own destiny. Remember, woman, remember. You are more than you can see. Remember, woman, remember. You are lovely endlessly. Remember, woman, your power and grace, the depth of your deep sea heart. Never forget you are woman, divine, and you have been from the start. Thanks. दिलों में है जो वलवला, दिलों में है जो वलवला, तो डाल दोगे जलजला। दिलों में है जो वलवला, तो डाल दोगे जलजला। रहे बुलंद हौसला, तो सामने है मरहला। वहीं पहुंच के सांस लो, भरे चलो, भरे चलो, भरे चलो। आखिरकार एक और शेयर पेश करना चाहता हूँ। तो मुझे उम्मीद है कि आप ध्यान से सुनेंगे। शेयर यूं है, भूल गया मुझे इसको। एक पत्थर की भी तकदीर समझ सकती है, याद आ गया। एक पत्थर की भी तकदीर समझ सकती है, शर्त यूं है कि उसे करीने से तराशा जाए। मंजिल की जुस्तजू में क्यों फिर रहा है राही। मंजिल की जुस्तजू में क्यों फिर रहा है राही। इतना अजीम बन जा कि मंजिल तुझे पुकारे। इतना अजीम बन जा तो कि मंजिल तुझे पुकारे। होगी अजीम शहरत तेरी दहर में हर सू। होगी अजीम शहरत तेरी दहर में हर सू। पाएगा हर नजर में ऊंचा मकाम फिर तू। थैंक्स, हैव अ गुड डे। नाउ आई वुड लाइक टू कॉल मैडम उमा भारती। मैडम प्लीज कम।